तो दोस्तों यहाँ से आप देख सकते हो मैंने एक CRT टीवी के साथ टाटा प्ले स्टैंडर्ड डेफिनेशन सेट टॉप बॉक्स को कनेक्ट कर रखा है। तो आज के इस वीडियो में हम जानेंगे चाहे वो CRT टीवी हो चाहे आपका LED टीवी हो, किसी भी टीवी में साउंड क्वालिटी काफ़ी लो आने के जो प्रॉब्लम्स होता है, इस प्रॉब्लम्स को सोल्यूशन कैसे करती है, किस किस कारण से हो सकता है। तो देखिए यहाँ से मैं रिमोट से वॉल्यूम ज़्यादा करने की कोशिश कर रहा हूँ। रिमोट से जितने भी वॉल्यूम ज़्यादा करूँ फिर भी मेरा ये रिमोट सही वर्क कर रहा है, बट वॉल्यूम में कोई चेंजेस नहीं होता, वॉल्यूम काफ़ी लो रहता है। तो इस प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन कैसे करेंगे यही जानेंगे इस वीडियो में। वीडियो को कंप्लीट एंड तक ध्यान से देखिएगा। नमस्कार, मेरा नाम है संजय। चैनल पर अगर पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में नोटिफिकेशन वाला बेल प्रेस करना ना भूलें, क्योंकि मेरा इस चैनल पर ऑलवेज आपको टीवी एंड DTH रिलेटेड वीडियोस का अपडेट मिलते रहता है। सो गाइस चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ से सबसे पहले एक बार मैं अपना सेट टॉप बॉक्स को मस्ट रीसेट कर दूंगा। काफ़ी बार देखा गया है कि सेट टॉप बॉक्स का हैंग हो जाने की वजह से भी साउंड का इशू आ जाता है, साउंड काफ़ी लो हो जाता है। तो चलिए मैं यहाँ से सेट टॉप बॉक्स को मास्टर रीसेट जो प्रोसेस है ये यहाँ से कर लेता हूँ। आपको चाहे एयरटेल डिजिटल टीवी का हो, डिश टीवी का हो, किसी का भी, हर किसी का मास्टर रीसेट, फैक्ट्री रीस्टेट, इससे अलग अलग नाम से होता है। तो उस प्रोसेस को एक बार अपना ले सबसे पहले। तो यहाँ से मैं सबसे पहले अपना टाटा प्ले का जो सेट टॉप बॉक्स है इसको मास्टर रीसेट कर लेता हूँ। ठीक है, मास्टर रीसेट एक बार हो जाने के बाद कुछ सेकंड का टाइम लगेगा आपको ये रिस्टार्ट होने के लिए बॉक्स को, सेट टॉप बॉक्स का, तब तक वेट कर ले काइंडली। तो मैंने यहाँ से मास्टर रीसेट प्रोसेस कंप्लीट किया। यहाँ से मेरा सेट टॉप बॉक्स रिस्टार्ट हो चुका है। अब मुझे लैंग्वेज वगैरह सिलेक्ट करना है, तो यहाँ से मैं कंटिन्यू कर दूंगा। कंटिन्यू करने के बाद चेक करूँगा एक बार मेरा जो साउंड का इशू है प्रॉब्लम सॉल्व हुआ या नहीं। तो यहाँ से देखिए मेरा सिग्नल्स क्वालिटी सही आ रहा है। तो मैं यहाँ से सिलेक्ट टू नेक्स्ट के नीचे आएगा तो मैं सिलेक्ट कर दूंगा, कंटिन्यू 2-3 बार सिलेक्ट प्रेस कर दूंगा, तो यहाँ से मेरा सिग्नल सेव हो जाएगा। तो चलिए मैं यहाँ से कंटिन्यू कर लेता हूँ। सिलेक्ट बटन को कंटिन्यू करते देखिए यहाँ से कुछ सेकंड वेट करना है और बाकी आपका पिक्चर स्टार्ट हो जाएगा। अब देख लेते हैं साउंड में कोई सोल्यूशन आया या नहीं। तो अभी दोस्तों मेरा साउंड कुछ ऐसा ही है, काफ़ी लो साउंड है। तो यहाँ से देखिए एक बार साउंड जो सेटिंग है, साउंड सेटिंग्स पे एक बार जाते हैं। यहाँ से मैं ऑर्गेनाइजर या सेटिंग्स को प्रेस करूँगा, फिर यूज़र सेटिंग्स में जाना है मुझे। चलिए मैं मास्टर सेटिंग, यहाँ से चलिए ना यूजर सेटिंग्स पे जाना है। ठीक है, तो मैं यहाँ से यूजर सेटिंग्स पे जाऊँगा और यहाँ से देखिए साउंड सेटिंग का ऑप्शन है। यहाँ पर भी बिल्कुल सही है, मेरा साउंड मैक्सिमम किया हुआ है, तो यहाँ पर भी कोई इशू नहीं है मेरा। तो मुझे क्या करना है अब, चलिए सेट टॉप बॉक्स से जो ऑडियो वाला जैक आया हो ना, ये टीवी का बैक साइड में एक बार चेक करेंगे। यहाँ पर कभी कभार प्रॉब्लम होता है, ये देखिए बेकार में कनेक्ट करके रखा हुआ है। ये रेड वाला इंपॉर्टेंट है, नीचे ऑडियो दे रहा है ना, ये सही कनेक्ट नहीं है। काफ़ी बार देखा गया ये सही कनेक्ट नहीं रहता है, या फिर आपका जो टीवी का इस वाला एरिया का पिन रहता है ना, वो अंदर से कुछ बहुत लूज हो जाता है। तो थोड़ा बहुत यहाँ आपको हिला डुला के देखना चाहिए। अंदर से अगर प्रॉब्लम हो तो भी यहाँ से आप पकड़ सकते हो। और या फिर आपका जो जैक सही कनेक्ट नहीं है, इसे सही कनेक्ट करो तो आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। कुछ प्रॉब्लम्स यहाँ से क्रिएट होता है, तो आप देखते हो चलिए अपना प्रॉब्लम सॉल्व हुआ या नहीं। आफ्टरनून ऑफर में सब्सक्राइब कीजिए टाटा प्ले अद्भुत कहानियों को। तो दोस्तों अभी आपने देखा मेरा साउंड क्वालिटी बिल्कुल सही आ रहा है, जो कि साउंड मेरा सही, जो प्रॉब्लम्स था मैंने इसे सॉल्व कर दिया। कुछ इस टाइप से आपका भी हो सकता है, जैक का कोई लूज रहे या फिर टीवी का बैक साइड में पिन में भी इशू हो सकता है। सेट टॉप बॉक्स का बैक साइड में जो ऑडियो जैक कनेक्ट हुआ है इसे भी चेक करें। तो कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत फॉल्ट रहेगा, जिसका चलते आपका ऑडियो में प्रॉब्लम आ सकता है। तो उम्मीद करता हूँ ये छोटा सा वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो का एक लाइक करें। मिलते हैं फिर से एक और नया वीडियो में।